60,000 में एक ऐसा पीसी बिल्ड करने वाले हैं जो गेमिंग भी करेगा और एडिटिंग भी बिना किसी लैग के। प्रोसेसर 0060 10। चलो शुरू करते हैं सीपीयू से। इंटेल कोर i5 Dualis 400F, दमदार 6 कोर परफॉर्मेंस। मदरबोर्ड 0 Karein 0 Chotron। इसके साथ लो GB B660MC DS3H, फ्यूचर अपग्रेड्स के लिए परफेक्ट। ग्राफिक्स कार्ड 0 Pindar 0 Twins। अब बारी है गेमिंग की जान, NVIDIA GTX 1660। सुपर हाई सेटिंग्स पर गेमिंग स्मूथ चलेगी। रैम 0 T1 024, 16 GB DDR4 रैम 327 MHz। मल्टीटास्किंग के लिए बेस्ट। स्टोरेज 0250 500 GB NVMe SSD, तेज बूट और लोड टाइम्स के लिए। पावर सप्लाई 028 500W का ब्रॉन्ज सर्टिफाइड PSU, सेफ और स्टेबल पावर डिलीवरी। कैबिनेट 0320 थाइस, एक स्टाइलिश RGB कैबिनेट, एयर फ्लो और लुक्स दोनों के लिए। मॉनिटर 0360 क्वारिस, स्लो CP 75 Hz मॉनिटर, कैजुअल गेमिंग और एडिटिंग के लिए परफेक्ट। टोटल बजट 041,045, पूरा सेटअप सिर्फ Rs 60,000 के अंदर। गेमिंग, एडिटिंग, स्ट्रीमिंग सब कुछ मुमकिन।